हेलो, मेरा नाम डॉक्टर रविकांत गोस्वामी है। अगर आपको स्पाइन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम होती है, जैसे सर गर्दन में दर्द होना, हाथों में दर्द होना, सर में दर्द होना, चक्कर आना, या कमर में दर्द होना, या पैरों में खिंचाव या तनाव रहना, या घुटने में किसी भी प्रकार की समस्या होना, तो इन सारी कंडीशन के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारा नंबर है 9773720964। और भी अधिक जानकारी के लिए आप इस नंबर पे हमसे बात कर सकते हैं। अगर आपको जो भी इश्यूज होते हैं उस हिसाब से आप हमसे डिस्कस कर सकते हैं कि आपको क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती है।